हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्निंग हब। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए हिस्ट्री के टॉप 20 क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो कि आने वाले एग्ज़ाम एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर 1, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। दोस्तों, अगर इसमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर 1 का जो राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर, 2500 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 2, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ऑप्शन ए मिस्र की सभ्यता, ऑप्शन बी मेसोपोटामिया की सभ्यता, ऑप्शन सी चीनी की सभ्यता, ऑप्शन डी ग्रीक की सभ्यता। क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इज द राइट आंसर, ग्रीक की सभ्यता। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 3, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? बताइए दोस्तों, इसमें से कौन सा आंसर आपका सही होगा? क्वेश्चन नंबर 3 का जो राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी इज द राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 4, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़ों के अवशेष कहाँ मिले हैं? ऑप्शन ए सुरकोट्डा, ऑप्शन बी बनावली, ऑप्शन सी मांडा, ऑप्शन डी राखीगढ़ी। क्वेश्चन नंबर 4 का जो राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, सुरकोट्डा। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 5, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? ऑप्शन ए राजस्थान में, ऑप्शन बी गुजरात में, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, जो कालीबंगन है वो राजस्थान में पड़ता है। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 6, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? ऑप्शन ए सेल खड़ी, ऑप्शन बी कांसा, ऑप्शन सी तांबा, ऑप्शन डी लोहा। क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर होगा सेल खड़ी का जो है यूज किया गया था हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में। क्वेश्चन नंबर 7, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? मतलब कैसी थी बताना है। ऑप्शन ए कांस्य युग थी, ऑप्शन बी नव पाषाण युग थी, ऑप्शन सी पूरा पाषाण युग थी, ऑप्शन डी लौह युग थी। तो क्वेश्चन नंबर 7 का जो राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए कांस्य युग थी। क्वेश्चन नंबर 8, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी शिकार, ऑप्शन डी कृषि। ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, व्यापार। क्वेश्चन नंबर 9, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे? ऑप्शन ए ग्रामीण थे, ऑप्शन बी शहरी थे, ऑप्शन सी जो थे यायावर या खाना बदोश थे, ऑप्शन डी जनजातीय थे। क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इज द राइट आंसर, शहरी थे। क्वेश्चन नंबर 10, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? ऑप्शन ए ईंट से, ऑप्शन बी बांस से, ऑप्शन सी पत्थर से, ऑप्शन सी लकड़ी से। क्वेश्चन नंबर 10 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, ईंट से बनाए जाते थे। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 11, हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ऑप्शन ए मुद्राएं, ऑप्शन बी कांसे के औजार, ऑप्शन सी कपास, ऑप्शन डी जौ। क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, कपास। क्वेश्चन नंबर 12, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन थे? मतलब बताना इसमें कि हड़प्पा का सर्वप्रथम खोज जो है किसने किया था। ऑप्शन ए सर जॉन मार्शल, ऑप्शन बी आर डी बनर्जी, ऑप्शन सी ए कनिंगम, ऑप्शन डी दयाराम साहनी। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इज द राइट आंसर, दयाराम साहनी जो थे हड़प्पा सभ्यता के सर्वप्रथम खोजकर्ता थे। क्वेश्चन नंबर 13, सिंधु सभ्यता का पतन नगर कौन था? ऑप्शन ए कालीबंगन था, ऑप्शन बी लोथल था, ऑप्शन सी रोपड़ था, ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो था।
क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इज द राइट आंसर। लोथल जो थे सिंधु सभ्यता का पतन नगर था, यानी कि बंदरगाह था। क्वेश्चन नंबर 14, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए कालीबंगन में, ऑप्शन बी हड़प्पा में, ऑप्शन सी चौहदड़ी में, ऑप्शन डी लोथल में। क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर होगा लोथल इज द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? ऑप्शन ए शिकारी, पुजारी, किसान एवं क्षत्रिय, ऑप्शन बी विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ऑप्शन सी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शुद्ध, ऑप्शन डी राजा, पुरोहित, सैनिक और शुद्ध। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इज द राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 16, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? ऑप्शन ए हड़प्पा सभ्यता, ऑप्शन बी सिंधु सभ्यता, ऑप्शन सी सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन डी नन ऑफ दिस। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, हड़प्पा सभ्यता। नेक्स्ट, निम्न में से कौन से लक्षण सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करती है? क्वेश्चन नंबर 70 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, 2 नंबर, यानी कि वे देवी देवताओं दोनों की पूजा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन ए 1935 ईस्वी, ऑप्शन बी 1942 ईस्वी, ऑप्शन सी 1901 ईस्वी, ऑप्शन डी 1921 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इज द राइट आंसर, 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? ऑप्शन ए उन्हें अश्वमेध का जानकारी थी, ऑप्शन बी गाय उनके लिए पवित्र थी, ऑप्शन सी उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, ऑप्शन डी उनकी संस्कृति साम्यता स्थिर नहीं थी। क्वेश्चन नंबर 19 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति क्या थी? ऑप्शन ए उचित समतावादी, ऑप्शन बी दास श्रमिक आधारित, ऑप्शन सी वर्ण आधारित, ऑप्शन डी जाति आधारित। क्वेश्चन नंबर 20 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज द राइट आंसर, उचित समतावादी। तो दोस्तों ये था मेरा आज का टॉप 20 क्वेश्चन। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड लाइक करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।